जय श्री राम बच्चों। आज का हमारा वर्ड मीनिंग का जो वर्ड है वो है बर्ड्स के ऊपर, पक्षियों के ऊपर। ठीक है, तो पक्षी को इंग्लिश में बर्ड्स बोलते हैं। ठीक है, जितनी भी चिड़िया होती है उसे क्या बोलते हैं? बर्ड्स बोलते हैं। देखो, अब पक्षी को हिंदी में क्या बोलते हैं? चिड़िया भी बोलते हैं, खग भी बोलते हैं, विहग भी बोलते हैं। तो हम इस वर्ड मीनिंग के साथ साथ क्या सीख लिए? पर्यायवाची शब्द भी हिंदी का सीख लिए। ठीक है, तो पक्षी को क्या बोलते हैं? खग, विहग, चिड़िया। और इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? बर्ड्स बोलते हैं। ठीक है, अगला है मोर। पहला जो पक्षी है वो है मोर। तो मोर को क्या बोलते हैं बच्चों इंग्लिश में? पिकॉक। PEACOCK, पिकॉक। पिकॉक मीन्स क्या होता है? मोर होता है। पिकॉक मीन्स क्या होता है? मोर होता है। मोर को क्या बोलते हैं? पिकॉक बोलते हैं। मोर को क्या बोलते हैं? पिकॉक बोलते हैं। ठीक है, जो वर्षा होने पे ताथैया ताथैया करती है। अगला है कोयल, जो बहुत ही मधुर स्वर में सबका मन बहलाती है। उस कोयल को इंग्लिश में कक्कू कहते हैं। CUCKOO, कक्कू। कक्कू मीन्स बच्चों क्या होता है? कोयल। कोयल को क्या बोलते हैं? कक्कू। ठीक है, अगला है कबूतर। कबूतर जा जा जा, कबूतर जा जा जा। उस कबूतर को इंग्लिश में पिजन बोलते हैं। PIGEON, पिजन। पिजन मीन्स क्या होता है? कबूतर होता है। कबूतर को क्या बोलते हैं बच्चों? पिजन बोलते हैं। अगला है क्रो, CROW, क्रो। क्रो मीन्स क्या होता है? कौवा। काव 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 काव, जो सुबह में करती रहती है उसी को कौवा बोलते हैं। अगला है ईगल, EAGL, ईगल। ईगल मीन्स होता है गरुड़, जो बहुत जंगलों में पाए जाते हैं। गरुड़ महाराज जो हमारे रामायण काल में भी एक गरुड़ जी थे, वो उन्हीं के प्रजाति का एक पक्षी है। अगला है वल्चर, VULTUR, भल्चर। भल्चर मीन्स क्या होता है? गिद्ध होता है। वल्चर मीन्स क्या होता है? गिद्ध होता है। ठीक है, एक होता है चील। ये ईगल, वल्चर और काइट, KIT, काइट। एक बच्चों काइट मीन्स पतंग भी होता है जो हम लोग उड़ाते हैं। और एक होता है चील, KIT, काइट मीन्स क्या होता है? चील होता है, जो बहुत, ये सभी बहुत विशाल पक्षी तो जंगलों में पाए जाते हैं। ठीक है, अगला है फाल्कन, FALCON। फाल्कन मीन्स होता है बाज। ये सभी विशाल विशाल पक्षी है। ठीक है, फाल्कन मीन्स क्या होता है? बाज। ऑल मीन्स उल्लू। उल्लू जिसे हम लोग दिन में नहीं दिखा, रात में दिखाई देता है। अगला है बुलबुल। बुलबुल, नाइट एंगल, NIGHTINGLE, नाइट एंगल मीन्स क्या होता है बच्चों? बुलबुल होता है। और तीतर, पैट्रीज, PATRIDG, पैट्रीज मीन्स क्या होता है? तीतर। और गोरैया को एस्पेरो बोलते हैं। और मुर्गी को कॉक बोलते हैं। COCK, कॉक मीन्स मुर्गा। डक मीन्स बत्तख। डक मीन्स बत्तख जो पानी में रहते हैं। और स्वान मीन्स हंस। ये स्वान, हे हंस वाहिनी ज्ञानदायी, हे माँ सरस्वती मतलब मती दे। तो हंस को क्या बोलते हैं? श्वान। जय हिंद बच्चों, इसी तरह पढ़िए और आगे बढ़िए।